देखें आप, पति पत्नी में चर्चा लगी है और कितनी प्यारी चर्चा लगी है वो आप लोगों के लाने हम सुना रहे हैं। और वे का बोली है बड़े प्यार से कह रही, सुझला दे ओ राजा और का। लेकिन जो तो बताओ कितने झूले हिड़ोला हो उतना जे मेलन के इनमें का इन पे तो सब जगह झूला है कितने झूले सुनाता और ये झूला दे ओ राजा मोए वो हवाई जहाज में धन्य है झूला दे ओ राजा मोए हवाई जहाज में झूला दे ओ राजा मोए हवाई जहाज में झूला दे ओ राजा मोए हवाई जहाज में। देखो भैया अब उन्हें लग रहा हो उनकी श्रीमती कह रही कि हमें तो जे हिड़ोल लो जे सब झूल रहे झूला झूल रहे अब तो उमे झुलाओ जो ने ऐसा ऐसा हो और का लेकिन बेचाओ वो भी गरीब है हम ही जैसा गरीब हुए गरीब हो जा कचू हो लेकिन वे तो कह रही झूला दे ओ राजा मोए हवाई जहाज में झूला दे ओ बालू मोए हवाई जहाज में झूला दे ओ राजा मोए हवाई जहाज में। देखियो भैया अब इतनी उस सामने बाय में क्षमता ना होवे वो सामर्थ ना होवे तो वे तो कर जाओ ठाउनी आए है कि नहीं लेकिन वो भी कह रहो इतनी न आओ इतनी न आओ बेला रानी मिजाज में इतनी न आओ बेला रानी मिजाज में हाँ इतनी न आओ बेला रानी मिजाज में। वे कह रहे के इतनी ना बेला आओ मिजाज में और का बेबी कह रही हम मिजाज नहीं कर रहे आपके लेगा तो मिजाज कबू कर ही नहीं सकते। पैसा टका होवे नहीं तो फिर कह जाओ उठावनी आए कि नहीं उठावनी आए सनाता नहीं तो फिर रसिया जी है अपने हम इसे कह रहे केवल वे ऐसे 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 लो आज और का तुम्हें तो पता है ना सनाता हाँ? बम्बई शहर का राजा दिखा दो नजारा बम्बई शहर का राजा दिखा दो नजारा बम्बई शहर का राजा दिखा दो नजारा। बोली सुनो तो गाँव के नाम दी
ऐसे कहिए हमने रामदेव से पूछ ली थी कि कावेन कैसा होते तो वे कह रही सनाता एक दो दिन रुक जेबू होतई एक दो दिन होतई एक दो दिन होतई जेबू लाज में एक दो दिन रुक जेबू होतई लाज में भोला दे भोला जाओ हवाई जहाज में वाह वाह रसिया भी हमारे क्या लाजवाब लिखते हैं वाह लाजवाब। अब भाई तोरी भाभी के बहुत प्यारो भैया अब भाई तोरी भाभी के बहुत प्यारो भैया डीजे बैंड बाजो मैंने फेंके ते रुपैया डीजे बैंड बाजो मैंने फेंके ते रुपैया खड़े खड़े होता ही डीजे बजात रहो आओ मेरे कट कट पेमेंट दाओ तो ऐसे फेंके रुपया ऐसे जब तो कह रहे तुमसे के हवाई जहाज में झुला दो पैसा तो भला ही फेंक दे कह जा लेके वो घुमाए के अब भाई तोरी भाभी के बहुत प्यारो भैया डीजे बैंड बाजो मैंने फेंके ते रुपैया होल सोल सबरों में ही बनो रहू काज में होल सोल सबरों में ही बनो रहू काज में इतनी न आओ पिला रानी मिजाज में अच्छा हम इसे तुमसे कह रहे कि तुम संगे चलो उसे संगे जो तो का हुई है समझ गए अगर तुम ना जाओ हमारे संगे वो सबके श्रीमान जी ने तो हमें कैसा लगे सुनो सही बात है सुनाओ चूड़ी मजा न देगी हाँ चूड़ी मजा न देगी कंगन मजा न देगा चूड़ी मजा न देगी कंगन मजा न देगा तेरे बगैर साजन सावन मजा न देगा चूड़ी हाँ चूड़ी हे चूड़ी मजा न देगी कंगन मजा न देगा चूड़ी मजा न देगी कंगन मजा
दे वो राजा होए एरोप्लेन में झोला दे वो राजा होए एरोप्लेन में। देखो एक बात है, हाँ पैसा तो अपने के है नहीं, लेकिन चैनल से पैसा आ गया है। चैनल से अब पेमेंट भाव यूट्यूब के माध्यम से। जब भाई तो कह रहा चलो अब तो चले वो कझू कह जाए उठा ले, लेकिन एरोप्लेन से तो जाने बम्बई तो जाने और का के सही तो गोरी जरुआ अपन से जरते हैं। केवल हम जुआ सोचत नहीं तो एरोप्लेन काऊ के बाप पे बैठ के घूमने अपन तो सही तो गोरी जरुआ अपन से जरते हैं। झूठी सांसी चार बातें बना के करते हैं। झूठी सांसी चार बातें बना के करते हैं। और न बेदाओ बेला रसिया खाज में बेचारे आवेलो बेदे हर बात मानत रहे। हाँ और न बेदाओ बेला रसिया खाज में इतनी न आओ बेला रानी मिजाज में। हाँ झोला दे वो चला होए हमारी जहाज में। झोला दे वो चला होए हमारी जहाज